गाइस वीडियो पूरा देखना। तू सिंगल नहीं है बोल। बोलो सिंगल नहीं है गाइस भाई। मैं सिंगल नहीं हूँ बोल दिए। और बोल कि मैं तेरी क्या लगती हूँ। क्या लगती और ये मेरी है गर्लफ्रेंड भाई? लगती है। गर्लफ्रेंड है भाई। गर्लफ्रेंड लगती हूँ मैं ओ तेरी। भाई तो तब भी थप्पड़ मार बीवी दी। लगती हूँ मैं तेरी बोल। ना शादी के पर भाई। हमारी तो शादी नहीं हुई है। ओ भाई शादी नहीं हुई है तो होगी कभी ना। ना कभी तो होगी। बोल कि मैं तेरी बीवी हूँ। बोल दिए तो भाई। गाइस मैं सिंगल नहीं हूँ और ये मेरी बीवी है। बीवी है। कहाँ जा रहा है आप बोल कि कहाँ जा सारी लड़कियां तेरी बहनें हैं। ओ ये भी बोलना है। भाई ये कैसे बोलेंगे भाई? नहीं बोलूंगा मैं। अरे भाई तो भाग लिए। आज तुझे बताती हूँ मैं।